हेलो दोस्तों, आज है होली का त्योहार। तो मैंने सोचा क्यों ना आज कुछ खास बनाया जाए। सबसे पहले मैंने घर का सारा काम खत्म किया, फिर नहा धो करके अच्छे से तैयार हुई। उसके बाद शुरू हुई होली स्पेशल रसोई। सबसे पहले मैंने छुका हुआ मट्ठे में पानी डाला, मिर्च मसाले वाला। फिर पानी में भीगी हुई बेसन की पकौड़ी डाली। फिर बनाई मैंने हरी मिर्च, प्याज, आलू, पुदीने की गर्मा गर्म पकौड़ियाँ और साथ में फूली फूली गरम गरम पूरियाँ भी बना ली। बस थोड़ी ही देर में मेरा सारा खाना तैयार हो गया। यह देखे दोस्तों मेरी होली स्पेशल थाली। आप सबको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना और आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी होली।